जमात इस्लामी पाकिस्तान की जानब ऐसी इधारा नूरेहााची में सहाफ़ियों के एजाज में मैंगो पार्टी का अहतमाम किया गया प्रोग्राम का आगाज अल्लाह तला के बाबरकत नाम से हुआ मुफ्ती अरशद हुसैन ने तिलावत कलाम पाक की शहादत हासिल की सीनियर सहाफी वाजिद अंसारी ने बारगा रसालत में गुल्हादत पेश किए जबकि सक्रटरी इतला जमात इस्लामी कराची जाहिद अस्करी ने तकरीब की निज़ामत के फरज़ अंजाम दिए इस मौके पर अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज रहमान ने पिंडाल में बैठे मीडिया नुमाइंद से फर्दन फर्दन मुलाकात की मीडिया इंचार्ज डॉक्टर उसमाजी ने खुदबा इस्तालिया पेश करते हुए मेहमानों को खुश कहा और एक ऐसे माहौल में हम यहाँ पर जमा हैं सिर्फ का ही नहीं है मौसम का सियासी और सहाफती जो है वो बहुत शदीद हो गया है शायद मौसम में भी इतनी शिद्दत ना हो जितनी शिद्दत सहाफत और सियासत के मौसम में है और सियासत और सहाफ़त का चूँकि चूली दामन का साथ है गोश्त और नाखन का रिश्ता है लेकिन अलमिया ये है कि ना सहाफ़त हो रही है ना सियासत हो रही है हर चीज़ हजब हिदायत हो रही है और जिनका ये मुल्क है वो मुल्क से लातलु है जिनको सहापत करनी है वो बस एक वो जो कहते हैं कि सिर्फ जिंदा क्या बेफुदी क्या यू ही दिन गुजर जाएंगे सिर्फ जिंदा रहे हम तो मर जाएंगे सेक्रेटरी सक्रटरी जाहिद अस्करी ने मुख्तलिफ करारदें पेश कि जिन्हें कसरत राय से मंजूर कर लिया गया ये तमाम सियासी पार्टियों से अपील करता है कि वो आहमी जमहूरी असूलों और कवानी की पासदारी करते हुए मुल्क में जमूरीत को फ़रोक दें बसूरत दीगर माजी के तरह उनकी मासदारी आमरीत की सूरत में नबूदा होगा मौजूदा माशी सूरत में मुल्क किसी और एडवेंचर का मतहमल नहीं किया जा सकता ये इज्तम मुख्तलि अफराद और सियासी रहनुमाओं के आडियो और वीडियो डिप्स को भी शख्स आज़ादी और बुनियादी इंसानी हकूक के खिलाफ समझता है यह इज्तम मीडिया हाउसेस की जानब से अपने मुलाजमीन को तनख्वाहों की बर्बाद अदायकी में नाकामी की शद मजम्मत करते हुए इसे मीडिया वर्कर्स की नशर नसल खुशी के मुताबिक समझता है ये इज्तम मीडिया हाउसेस की जानब से दो हज़ार उन्नीस में की जाने वाली तनख्वाहों में कटौती की अदम बहाली और तनख्वाहों में इजाफा न करने की शदीद मजम्मत करते हुए मुतालबा करता है कि महंगाई की मौजूदा शराब के मुताबिक तनख्वाहों में फौरी तौर पर इजाफा किया जाए यजा इस अमर का अफसोस को जाहार करता है कि तनख्वाहों में इजाफे के बजाय मीडिया हाउसेज मीडिया वर्कर्स की छाँकी कर रहे हैं तालब में तो खौफ विरास पदा करके उन्हें गैर इंसानी शराइ पर काम करने पर मजबूर किया जा सके ये अजतमा इस, इस अमर की भी मजम्मत करता है कि बाज मीडिया हाउसेस में तनख्वाहों में इजाफे के मुतालबा मुतालबे पर अपने मुलाज़मीन पर नाजायज मुकदमा कायम किए और उन्हें नौकरियों से फारिग कर दिया गया है ये इजमा इस सफल की भी मरम्मत करता है कि बाज़ मीडिया हाउसेज में खौफ और जबर का माहौल पैदा करके मुलाज़मीन को कम तनख्वाहों पर काम करने रहने के लिए मजबूर किया जा रहा है इजलास मुतालबा करता है कि निकाले गए तमाम मुलाजमिन और टेट में लीडर्स और वर्कर्स को नौकरी पर बहाल किया जाए ये अजतम समझता है कि आइन के आर्टिकल नौ जो प्रेस की आज़ादी का जामिन है मस्कूर शिल्प में रिजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के नाम पर ऐसी पाकिस्तान ऐसी कदम लगाई जिसके आड़ एक रियासत किसी भी मीडिया हाउस का बाजू मरोड़ने की आज़ादी रखती है इस शिल्फ में फौरी तरमीम की जाए पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक एक्ट और जैसे भी और प्रेस की आज़ादी में रुकावट इनमें भी तरामीम की जाए ये आई पी ई सी ए पेका एक्ट के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट यूट्यूबर्स और दीगर शहरी के खिलाफ नाजायज इस्तेमाल पर भी तशीश का ज्यादा करता है ये इस्तेमाल लापता और गिरफ्तार साफी के बाजाबी बाजियाबी रिहाई आज़ादी राय और आज़ादी तहरीर को मुकदम रखने का मुतालबा करता है मुल्क भर के सहाफे की एलानिया और खुफिया तौर पर धमकियाँ देने का सिलसिला बंद किया जाए क्या आपको यह मंजूर है कराची प्रेस क्लब के सदर सईद सरबाज़ी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बग़ैर किसी जुर्म के किसी शख्स का लापता हो जाना खिलाफ आइन है और आज इस मैंगो पार्टी में जो हमेशा जमात इस्लामी की एक रिवायत रही है कराची शहर में जो मैं समझता हूँ कि वो मैं तो रखता हूँ कि वो इनशाला वो जो है आइंदा भी इस तरह जो है और जिस तरह की उन्होंने जो आज करारदादें जो यहाँ पर लेके आए ख़ासकर मैं मीडिया रिलेटेड इश्यूज़ पे बात करूँगा कि जिस तरह से और मैं फुली तौर पर उन करारदादों का मतलब कराची प्रेस क्लब जो है उनको इंडोर्स करती है जिसमें में सहाफ़ियों के रॉइट्स या जिस तरह से उनको गायब किया जाना या जो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से जो सेंसरशिप है उस पर भी जमात इस्लामी की इस जो करारदाद है उसकी हम भरपूर कराची प्रेस क्लब हिमायत करती है और इनफोर्स डिसपरेंस है चाहे वो चाहे वो जर्नलिस्ट हो, चाहे वो पाकिस्तान के लोग हो या अवाम हो, उसकी भी कराची प्रेस क्लब जो है भरपूर मजम्मत करती है और हम समझते हैं कि पाकिस्तान का जो आइन है वो इस बात की इजाज़त नहीं देता कि आप किसी शख्स को बग़ैर चार्जिस के आ, गुमशुदा करें और फिर उसको चार पाँच दिन के बाद उसको रिलीज़ करें और वो वजह भी नहीं बताई जाए कि आपने उसको किस वजह से जो है रिलीज़ किया तो मैं समझता हूँ कि जमात इस्लामी को जो ये इश्यूज हैं प्रेस रिलेटेड उसके हवाले से हम भरपूर तान का इज़हार करते हैं और मैं तो रखता हूँ दूसरी पोलिटिकल पार्टी से भी कि वह कराची जो अपना प्रे, प्रेस क्लब हों या उनके साथ मिल के भी हम कोई ऐसी चीज़ का और हम, आ, हमने एक प्लान किया है इन अगले वीक इनशा हम एक कराची के इश्यूज के ऊपर एक सेमिनार करेंगे जिसमें जो कराची के स्टेक होल्डर हैं उनको भी दावत देंगे अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमान ने शुरा महफिल से ज़ार तशक् करते हुए कहा कि आज़ादी जहर राय पर समझौता नहीं करेंगे लेकिन डिसप्लिन के नाम पर उस राय को ही पाबंद कर दिया जाए उसकी आज़ादी को सल्ब कर लिया जाए ये किसी सूरत में भी काबिल कबूल नहीं होना चाहिए सियासी जमातों का ये काम होता है कि वो उस पर आवाज़ बुलंद करें और सहाफत का और सहाफ़ियों का और शोबा सहाफत का और प्रेस कलरों का ये काम होता है कि वो इन बुनियादी इशूज़ को टेकअप करें तो आज़ादी इजहार जिसका एक का हमारे कानून में हमारे दस्तूर में हमारे आइन में मौजूद है उसको तो फॉलो करना और करवाना सबकी ज़िम्मेदारी है लेकिन आइन से मावरा होकर क़ानून इसलिए बनाए जाएं कि अपनी मर्जी की बात सुननी है अपनी मर्जी की बात करनी है और अपनी मर्जी से पूरे निज़ाम को चलाना है तो इंसानों की मर्ज़ी को तो इंसानों के ऊपर ये किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं हो सकती इसलिए सबको बोलने का मौका मिलना चाहिए सबको बात कहने का मौका मिलना चाहिए और इस पर जो भी कदम किसी भी हुकूमत की तरफ से लगेगी हमें उसकी मुजातमत करनी चाहिए और मैं तो रखता हूँ कि प्रेस क्लब इन इसमें कलीदी रोल अदा करेगा और आने वाले दिनों में जहाँ इस बात का यह अहमियत होती है कि हमारे साफियों के बहुत सारे मसाइल मुश्किल ये सब चीज़ों का ताल्लुक़ होता है हुकूमतों से भी होता है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर सहाफत के शुबे में कदखल लगाई जा रही हो आज़ादी अजहार पर या मीडिया के जो दोस्त हैं वो अगर उनके ऊपर पाबंदियाँ लगी हुई हैं उनको उनका हक़ नहीं मिल रहा बड़े बड़े मीडिया ऑफिस हाउसेज़ मौजूद हैं और अब तो इस वक्त मेरा ख़्याल है सबसे ज़्यादा पनपने वाली इंडस्ट्री मीडिया ही है और इसलिए कि आप देखें कि हर तरफ जमू हाली है लेकिन इश्तहार की मद में खासतौर पर हमारी सिंध हुकूमत बहुत आगे है और वो बिलियन्स में इस वक्त इश्तहार जारी कर रहे हैं और वो इश्तहार मिल तो रहे मीडिया हाउसेस को लेकिन अगर वो इश्तहार सिर्फ इसलिए हैं कि फिर हुकूमत को सपोर्ट फराहम की जाए तो इस पर भी मीडिया के लोगों को आवाज़ बुलंद करनी चाहिए और अगर इन इश्तारों के पैसों से मीडिया वर्कर को सहूलत नहीं मिल रही तो जाहिर सी बात है कि ये एक रिश्वत के ज़ुमे में बात आएगी और रिश्वत तो किसी सूरत काबिलत कबूल होनी नहीं चाहिए इसलिए मेरा ख्याल है कि ये मौजू ऐसा नहीं है कि जिस पर हम इसलिए बात ना करें कि हमारी कवरेज कम हो जाएगी हम इसका खमियाजा भुगतते हैं और बाद मीडिया हाउसेस ये काम करते हैं कि वो हुकूमत को जो उसका प्रोपोशन है उससे कहीं ज़्यादा फेवर देते हैं उसकी तमाम तर चीज़ों को छुपाने की कोशिश करते हैं लेकिन आज के इस दौर में इन मीडिया मालिकान को भी ये बात पता होनी चाहिए कि ये बातें छुपने वाली होती नहीं हैं बल्कि आपकी क्रेडिबिलिटी पर डायरेक्ट असर पड़ता है और जब सोशल मीडिया से वो सारी चीज़ें निकलती हैं जो हुकूमत के जराइम को पूरी तरह से वाजे कर देती हैं तो फिर इस मेन स्ट्रीम मीडिया जिसे आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहते हैं इसकी वक्त कम हो जाती है इसलिए एक बैलेंस पैदा करने की ज़रूरत है अगर इश्तहारों का एक निज़ाम है तो वह आपका हक है वह आपको मिलना चाहिए लेकिन इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होना चाहिए कि इसमें मीडिया वर्कर क्यों सफ़र कर रहा है उसको वक्त पर बहुत सारी जगहों पर पैसे क्यों नहीं मिल रहे उसकी तनख्वाहों में इजाफ़ा क्यों नहीं हो रहा उसको इंक्रीमेंट क्यों नहीं मिल रही उसको हेल्थ की फैसिलिटी क्यों नहीं फराम की जा रही तो जाहिर सी बात है कि बड़े बड़े जो मीडिया ग्रुप्स हैं सबसे ज़्यादा उनकी ज़िम्मेदारी है बस तो इदारे ऐसे हैं कि जो वाकई अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ते हैं तो उनको भी उनकी उनके लिए तो ज़ाहिर इस हुकूमत के पास भी कुछ नहीं है ऐसे इदारे जो जनरली अपनी आवाज़ को बुलंद करते हैं उनके लिए तो इशारात भी नहीं है उनके लेकिन जिनके ऊपर नवाजिशात हैं वो नवाजिशात सिर्फ चंद हाथों में रहें यही तो बदतरीन सरमायादाराना और ताबूती और साम्राज्य निज़ाम होता है कि जिस पर जो है वो पूरा का पूरा इसार करके बादशाहतें कायम होती हैं ये बादशाहतों का ही निज़ाम है कि आप आवाज़ बंद कर दें आप लोगों को खरीद लें आप मीडिया को ख़रीद लें आप अबिलास की सलाहियतों को सख्ब कर लें अपनी ताकत के जरिए से तो ये किसी सूरत में भी काबिल कबूल नहीं होना चाहिए तो मैं चाहता हूँ कि कराची प्रेस क्लब माजी की तरह इसमें एक मरक़ बने इस पर आवाज़ उठाए इस पर एक ज़बरदस्त किस्म की डिबेट शुरू करें हर मकतब फ़िक्र के लोगों को बुलाएं तबादला ख्याल करे और यहाँ से वो तहरीर जन्म ले जो वाक़ कम अज़ कम इस साढ़े तीन करोड़ लोगों के लिए तो आवाज़ बुलंद कर सके पच्चीस करोड़ लोगों रोना तो इस वक्त सब लोग रो ही रहे हैं लेकिन वो आवाज़ भी बंद कर दी गई है। प्रोग्राम के अख्ताम पर पुरतकल्फ जहराने का अहतमाम किया गया इस मौके पर दावत में शरीक मेहमान खाने के साथ साथ फलों के बादशाह से भी लुफानंदोज होते रहे इस शानदार पुरोकार तकरीब में प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नुमाइंदानी अदबी शख्सियात और मोजीन शहर ने कसर तादाद में शिरकत की